हेलो दोस्तों, जेन्युइन हेल्थ टिप्स चैनल पर आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को यह पता ही होगा कि अभी हमारे चैनल जेन्युइन हेल्थ टिप्स पर एक काफ़ी महत्वपूर्ण सीरीज चल रही है। उस सीरीज के तहत मैं काफ़ी अच्छे वीडियोज़ ला रहा हूँ और उस सीरीज का टाइटल है कि आप इस ठंड के दिनों में कैसे अपनी शरीर की देखभाल करें। और इस टाइटल पर 3 वीडियोज़ हमारे चैनल पर आ गई है, आप उसे जाकर देखें, आपको भरपूर लाभ मिलेगा। और उन तीनों वीडियोज़ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से यह बताऊंगा कि आप सर्द ऋतु के दिनों में सर्दी व खांसी की समस्या से कैसे बचें और उससे दूरी बनाएं। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, तभी आपको भरपूर लाभ मिल पाएगा। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सर्दी के दिनों में अधिकांश लोग, चाहे वो बच्चे हों या और किसी वर्ग के लोग, सर्दी खांसी की समस्या से परेशान ही रहते हैं। ठंड के दिनों में काफ़ी ठंड हवाओं के कारण लोगों को सर्दी व खांसी हो जाती है। तो आप इस समस्या से बचने के लिए क्या करें, तो मैं आप लोगों को बताता हूँ। आप एक कार्य करें, और वह कार्य यह है कि जब भी आपको ऐसा लगे कि आपको सर्दी या खांसी हो रही है, तो आप एक कार्य करें। आप दूध में हल्दी डालकर उसे अच्छी तरह से गर्म करें और उसे पी लें। आप इसका सेवन सुबह और रात में करें। इससे आपको भरपूर लाभ मिलेगा और आपकी सर्दी और खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। और यह आपके सर्दी खांसी में पूरी तरह से राहत का कार्य भी करेगा। और एक बात और, आपकी पुरानी से पुरानी सर्दी खांसी में भी यह कारगर साबित होगा और ये आपकी खांसी सर्दी को पूरी तरह से ठीक कर देगा। तो आप एक बार इसे जरूर करके देखें, आपको राहत मिल जाएगा। और आप एक कार्य और कर सकते हैं। आप अदरक को अपने मुंह में रखकर उसे धीरे धीरे चबाकर खा लें। इससे भी आपको काफी लाभ होगा। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको यह वीडियो, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आप लोगों को तो मैंने पहले ही बताया कि अभी हमारे चैनल जेन्युइन हेल्थ टिप्स पर एक काफ़ी महत्वपूर्ण सीरीज चल रही है, जिसके तहत मैं काफ़ी अच्छे वीडियोस ला रहा हूँ। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले स्वस्थवर्धक प्रस्तुति के साथ। जय हिंद, जय भारत।